विंडो एयर कंडीशनर की सर्विस कैसे करनी चाहिए आपको, जिससे कि कूलिंग इफ़ेक्ट आपको अच्छा मिले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों, इसकी जो फ्रंट की जाली है हम इसे बाहर निकाल लेंगे। जाली बाहर निकालने के बाद इसी को जो है हम ऑन कर देंगे और इसको 10 मिनट तक जो है चलता हुआ छोड़ देंगे। ये हमने इसे ऑन कर दिया। 10 मिनट के बाद हम इसका ग्रिल टेम्परेचर चेक करेंगे कितना है। ग्रिल टेम्परेचर चेक करने के बाद ही हम इसकी सर्विस करेंगे। तो दोस्तों, ग्रिल टेम्परेचर 14.6 है, जो कि नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा है। नॉर्मल टेम्परेचर 10 से 11 के बीच में रहता है, लेकिन इसका टेम्परेचर 14.6 है। तो इसमें सर्विस की प्रॉब्लम है। अगर इसके अंदर गैस नहीं होती तो इसका टेम्परेचर इससे काफ़ी ज़्यादा होता, 18 से 20 के बीच में होता। सर्विस करने के बाद इसका ग्रिल टेम्परेचर हम एक बार दोबारा फिर से लेंगे। तो दोस्तों, अब हम एयर कंडीशनर को बाहर निकाल लेंगे ताकि अच्छे से इसकी सर्विस कर सकें। और इसके लिए हमें 2 लोगों की ज़रूरत पड़ती है ताकि इसको आसानी से बाहर निकालें। ये हुक आप देख रहे हैं, इस हुक से इसको हम बाहर की तरफ खींचेंगे और ये आसानी से निकल जाएगा। उससे पहले हम इसी को ऑफ़ करेंगे और इसका ये जो कनेक्टर है इसको हम बाहर से अलग कर देंगे, और ये हमें बड़े ही सावधानी से करना है। तो इसी को ऑफ़ करने के बाद हम इसका कनेक्टर जो है वो इस डिस्प्ले का कनेक्टर जो है बाहर निकाल लेंगे। ये कनेक्टर बाहर हो गया। अब हम इसी को बाहर खींच सकते हैं। तो ये दोस्तों, ये इसी को हमने नीचे उतार लिया है और एक साइड से इसको उठा के रखा हुआ है। इधर पीसीबी होती है, इसके अंदर पानी ना जाए, इसलिए इसका हमने स्लोप बनाया है दूसरी साइड, ताकि जितना भी पानी है सब बाहर निकल जाए। और जहाँ पे हमारी ये पीसीबी है इसको हम पॉलीथीन की मदद से कवर कर देंगे ताकि उस पीसीबी के अंदर पानी ना जाए। डबल सेफ्टी हम यूज़ करेंगे। उसके बाद हम इसकी सर्विस करते हैं। हम जो है देखिए पॉलीथीन लगा दिया है ताकि इसके अंदर पानी ना जाए, है ना, ये पूरी तरह सेफ़ रहे। अब इसके बाद दोस्तों, जो इसका जो कंडेंसर का बैक साइड होता है उस पर भी एक कवर लगा हुआ होता है ब्लैक कलर का। ये है वो कवर। इसको भी हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेंगे ताकि इसकी सफाई अच्छे से हो पाए। ये कंडेंसर है दोस्तों, इसकी जितनी अच्छे से सफाई करेंगे कूलिंग आपको उतनी बेहतर मिलेगी। अब हम प्रेशर पंप की मदद से इसको अच्छे से साफ़ करेंगे, इसकी जो कूलिंग कॉइल को। तो ये दोस्तों प्रेशर पंप की गन है। इसमें जो है स्पीड होती है एडजस्ट करने के लिए कि आप कितने फैलाव में या कितना तेज़ या कितना स्लो जो है प्रेशर छोड़ सकते हैं। ज़्यादा तेज़ प्रेशर आपको बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो इससे आपकी कूलिंग कॉइल डैमेज हो सकती है। ये आपको ध्यान रखना है। पहले आपको डायरेक्ट जाके कूलिंग कॉइल पे नहीं चलाना है। अगर आपको अनुभव नहीं है इसका, अगर अनुभव है तो आप इसको डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये 2 साइड होता है इसका। ये देखिए, इधर कम इधर ज़्यादा ये मूव कर लेती है। तो उसी के हिसाब से आपको इसको एडजस्ट करके कि जितना हमारा कूलिंग कॉइल के साथ कंफर्ट हो उसी के हिसाब से इसको सेट करके इसकी सर्विस करनी है। आपको बड़े एहतियात के साथ इसकी सर्विस करनी है, धीरे धीरे आराम से। ये आप देखिए बिल्कुल गन जो है बिल्कुल क्लीन होता जा रहा है। जाली हमारी जो है वो नई जैसी हो जाएगी। प्रेशर काफ़ी तेज़ होता है इसका और काफ़ी अच्छा होता है। ये हाई प्रेशर वॉशर है, तो इसकी जो प्रेशर है, जो क्षमता है, बहुत अच्छी है। विंडो एसी में हम इसी से इसको सर्विस करेंगे, हाई प्रेशर वॉशर से, क्योंकि इसकी कूलिंग कॉइल जो है हमारी 3 इंच तक मोटी होती है। तो उसको प्रॉपर साफ करने के लिए हमें इसी गन का इस्तेमाल करना चाहिए। देखिए बिल्कुल क्लीन हो गई है हमारी। और इसके बाद अब हम कंडेंसर को जो है प्रॉपर अच्छे तरीके से सफाई करेंगे। तो चलिए अब हम कंडेंसर को साफ़ करते हैं। तो दोस्तों, अब हम कंडेंसर की जो कि एसी का बैक साइड है इसकी भी सर्विस अच्छे से कर लेंगे। इसकी सर्विस करनी बहुत ज़रूरी है। अगर ये हल्का सा भी गंदा होगा या इसमें डस्ट जमा होगा तो एयर हमारा जो है वो पास नहीं होगा और उसकी वजह से हमारी जो कंप्रेसर की हीटिंग है वो बाहर नहीं निकल पाएगी, जिसकी वजह से कंप्रेसर ट्रिप होगा और कूलिंग प्रॉपर नहीं करेगा। तो इसको हमें बहुत ही अच्छे से सफाई कर लेनी है प्रॉपर। और इसके पीछे जो पंखड़ी होती है उसको भी हमें प्रेशर से साफ़ कर लेना है, क्योंकि वो फ्लो को खींचने में काफ़ी मदद करती है।
कंडेंसर के अंदर भी प्रॉपर हमें प्रेशर से ये साइड जो है जाली है हमारी कंडेंसर की, इसको भी अच्छे से साफ़ करना है हमें। अब दोस्तों हमें अंदर की साइड से प्रॉपर तरीके से सर्विस इसकी करनी है कंडेंसर की। उसके बाद हम इसके पंखड़ी की भी सर्विस कर देंगे ताकि कहीं पर भी हमारा गंद रह ना जाए। ये इसकी पंखड़ी है, इसको भी हम अच्छे से साफ़ कर देंगे। तो ये दोस्तों हमारा सफाई पूरी हो चुकी है। अब इसके बाद हम फ़िल्टर को भी इसके साफ़ कर लेते हैं। अब दोस्तों इसकी जो एयर जाली है, एयर फिल्टर, इसको हम दूसरी साइड से साफ़ करेंगे। जिधर हमारा जो डस्ट लगी हुई है उधर से साफ़ नहीं करना है, उसके दूसरी साइड से साफ़ करना है, जिससे हमारा डस्ट इजीली बाहर रिमूव हो जाए। देखिए कितने आराम से बिल्कुल क्लीन हो गई है। तो हमारा एयर फिल्टर बिल्कुल साफ़ हो चुका है। अब हम इसकी पीसीबी प्लेट को इसके साथ कनेक्ट कर देंगे। ये है वो पीसीबी प्लेट जो हमने पहले रिमूव किया था सर्विस करने से पहले। अब सर्विस हो चुकी है तो हम अपने पीसीबी को कनेक्ट कर देंगे। कनेक्ट करने के बाद इसी को कुछ देर के लिए चला के छोड़ देंगे, जिससे कि हम इसका ग्रिल टेम्परेचर दोबारा ले पाएँ। तो इसी को हम 10 से 15 मिनट के लिए ऑन करके छोड़ देते हैं ताकि हम इसका ग्रिल टेम्परेचर ले सकें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका ग्रिल टेम्परेचर 10.2 है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और अब सर्विस की प्रक्रिया जो है वो पूरी हो चुकी है। अब हम इसका फ्रंट कवर आसानी से लगा देंगे। बड़ी ही एहतियात के तौर पे इसके हमें फ्रंट कवर लगाना है। और अब हमारी सर्विस की जो प्रक्रिया है वो पूरी हो चुकी है।